everyone, a very warm welcome to my channel Ritu Garg Maths Classes. In this video we are going to take up the solving of transportation problems with the help of Vogel's approximation method, VAM. This is a short form of the Vogel's approximation method, and this question is generally asked in your university exams. This method is preferred over the other two methods, and let's see why this is preferred. इसको क्यों prefer किया जाता है? Let's see. Now we have taken a problem in which 4 warehouses have their respective demands and 3 different plants of a unit of a factory have their respective supplies. जब आपके पास ये transportation problem आती है and you are going to use the Vogel's approximation method, then you must check the total of the supplies should match the total of the demands. I have made this total. आपने total किया इसका 200 और supplies का total भी demands का total भी 200, so it is a balanced problem. जब आपकी demand और supply का total same आ रहा है, it means it is a balanced problem. और अगर ये same नहीं आएगा तो it is an unbalanced problem. तो उसमें आपको एक छोटी सी एक row या column add करना पड़ेगा. That I will tell you in the end after the completion of this question. क्योंकि ये एक balanced problem है तो वो बाद में discuss करेंगे. इसको क्या करना है? Let's see. अब Vogel's approximation method क्या कहता है? आपके पास ये पर यूनिट ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट्स गिवन है. आपने फर्स्ट रो में, सपोजिंगली फर्स्ट रो में आप काम कर रहे हो, तो लोवेस्ट 2 एंट्रीज उठानी है. सबसे लोवेस्ट 2 एंट्रीज उठानी है, 3 and 6, और उनका जो डिफरेंस आएगा उसकी आपने पेनल्टीज डालनी है. सो यूनिट पेनल्टीज आर ऑलवेज काउंटेड. UP1 विल बी काउंटेड. फॉर दिस रो UP1, यूनिट पेनल्टी 1, the lowest entries 3 and 6, the difference of 3 and 6 is 3. इसी तरह से दूसरी रो की आपने पेनल्टीज काउंट करनी है. सप्लाई का कॉलम नहीं देख रहे हो आप सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट के लिए देख रहे हो. लोवेस्ट 2 एंट्रीज 2 and 4, उनका डिफरेंस कितना आ गया? 2. इसी तरह से नेक्स्ट P3 यूनिट के लिए आपने यहाँ तक देखा, लोवेस्ट 2 एंट्रीज 1 and 2, उनका डिफरेंस सॉल्व कर लिया 1. सो ये आपकी रो वाइज यूनिट पेनल्टीज हो गई. इसी तरह से आपने कॉलम के लिए बनानी है unit penalty 1, UP1. So in this column you are not going to check this row. डिमांड को नहीं देखना है, आपने बाकी एंट्रीज देखनी है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट के यूनिट को देखना है. लोवेस्ट 2 एंट्रीज उठानी है और उनका डिफरेंस. द सेम प्रोसेस विद द सेकेंड कॉलम. 2 and 3 आर द लोवेस्ट एंट्रीज, उनका डिफरेंस. फिर यहाँ 5 and 5 बोथ आर सेम, डिफरेंस इज 0. और यहाँ पे लोवेस्ट 2 एंट्रीज आ गई 1 and 6, द डिफरेंस इज 5. आपने लोवेस्ट एंट्रीज उठाई है, उनका डिफरेंस ले लिया, पेनल्टीज बन गई. नाउ यू आर लुकिंग फॉर द हाईएस्ट पेनल्टी. हाईएस्ट पेनल्टी जो जा रही है वो जा रही है 5. यहाँ 5 के कॉलम में आपको मूव करना है. हाईएस्ट पेनल्टी के कॉलम में मूव करके फिर लोवेस्ट को आपने लोकेट करना है. सो आई एम टेलिंग यू, लोवेस्ट का डिफरेंस लिया, लेकिन पेनल्टी हाई वाला कॉलम पिक किया या रो पिक कर सकते हो, डिपेंड्स. लेकिन मेरे पास यहाँ 5 कॉलम में आ रही है हाईएस्ट, तो आई एम लोकेटिंग दिस कॉलम, दैट इज 5. और इसके कॉलम में जाके लोवेस्ट ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है 1 यूनिट, 1 रुपी. सो इस सेल को सबसे पहले फिल करोगे. अब कितना फिल करें? इसकी जो सप्लाई है वो है 40 और जो डिमांड है वो है 80. 40 और 80 का मिनिमम ले लो 40, क्योंकि जब आप कहते हो सप्लाई 40 यूनिट्स की हो सकती है तो चाहे डिमांड 80 की हो, बट उससे ज़्यादा 40 से ज़्यादा तो आप दे नहीं सकते. सो यू हैव गिवन इट एज 40. जब आप कोई नंबर एलोकेट करते हो तो आपको ये देखना है कि कौन सी रो या कौन सा कॉलम एग्जॉस्ट हो गया. 40 सप्लाई थी, 40 यूनिट्स आपने इसको दे दिए, ये पूरी रो एग्जॉस्ट हो गई. इस पूरी रो में आप और कोई वैल्यू नहीं डाल सकते. एंड आपको यहाँ पर डिमांड 80 की थी, 40 यूनिट्स मिल गए, सो यू हैव टू रिड्यूस इट. 80 - 40 इज 40. अब ये आपका UP1 का काम हो गया. इसी तरह से सेम वे यू हैव टू मेक UP2. When making UP2 आपको फिर से ध्यान रखना है कि वही सेम प्रोसीजर आएगा. पूरी रो के लोवेस्ट 2 एंट्रीज उठाई आपने, जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट के एंट्रीज हैं 3 and 6. इस 3 और 6 का डिफरेंस फिर से 3. यू मे से कि ये सेम डिफरेंस है, बट यू कांट हेल्प इट. फिर नेक्स्ट रो, लोवेस्ट 2 एंट्रीज उठाई आपने 2 and 4. लोवेस्ट एंट्रीज देखनी है आपने ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट की 2 and 4. The difference is 2. In this row we cannot allocate any penalty because this row is already exhausted. तो इसमें आपने कोई penalty नहीं देनी. You can just finish it off. Now coming to this side.
फॉर दिस कॉलम जब आप यहाँ पर एंट्रीज लोगे तो आपको ध्यान रखना है कि ये वाले सेल्स खत्म हो चुके हैं, एग्जॉस्ट हो चुके हैं, तो सिर्फ डिफरेंस आपको 7 और 4 का ही लेना है. सो यू कैन नॉट टेक दिस होल. सो यू कैन कीप अ पेंसिल ओवर देयर और अ स्केल ओवर देयर जस्ट टू हाइड इट. सो आपके पास 2 ही कॉलम्स बचे हैं, 2 ही आपके पास एंट्रीज बची हैं इस पूरे कॉलम में, तो आप लोवेस्ट 2 लोकेट नहीं कर सकते. जो एंट्रीज हैं उन्हीं का डिफरेंस ले लो. 7 and 4 difference is 3, 3 and 2 difference is 1, 8 and 5 difference is 3, 6 and 10 difference is 4. अब आपके पास UP2 का कॉलम और रो रेडी हो गई. फिर आपको हाईएस्ट लोकेट करनी है. पेनल्टी शुड बी ऑलवेज हाईएस्ट. आपको उसी कॉलम में जाना है. फिर लोवेस्ट ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट पिक करनी है. आपके पास अब जो लोवेस्ट अवेलेबल है वो है 6. इस सेल के लिए सप्लाई 60 है और डिमांड 40 है. ऑब्वियसली यू कैन एलोकेट 40 यूनिट्स, क्योंकि आपके पास 40 और 60 का मिनिमम दे सकते हो आप, दैट इज़ 40. जब आप 40 इसको दे देते हो तो ये 40 कंज्यूम हो गए, पूरा ये आपका कॉलम एग्जॉस्ट हो गया. इस 60 में से भी आपने 40 एलोकेट कर दिए, बाकी कितने बचे 20. सो साथ के साथ आपको कॉलम देखना है. नाउ लेट्स स्टार्ट मेकिंग द नेक्स्ट पेनल्टी UP3. फॉर UP3 यू कैन सी ये पूरा कॉलम एग्जॉस्ट हो चुका है, सो यू कैन कीप अ पेंसिल ओवर हेयर टू हाइड इट. और अब हमारे पास यहाँ से डिफरेंसेस आने हैं. सो ये मेरे पास ये 3 सेल्स हैं, इसमें से लोएस्ट एंट्रीज उठाई 3 and 7 डिफरेंसेस 4, 2 and 4 are the lowest entries, differences 2, 2 and 5 are the lowest entries, but this whole row has been exhausted. तो ये गलती नहीं करनी है आपने. अगर पहले से आपने स्लैश लगा के रखा होगा तो दैट वुड बी फाइन. यू कैन सी मैंने पहले ही इसको फिल करके रखा हुआ है, सो आई एम नॉट गोइंग टू फिल एनी एंट्री ओवर हेयर. नाउ कमिंग टू दिस साइड UP3 यूनिट पेनल्टी 3. अब जब आप यहाँ से देख रहे हो तब आपके पास ये वाली रो ऑलरेडी एग्जॉस्ट हो चुकी है, सो कीप अ पेंसिल ओवर देयर. इट्स ऑलवेज हेल्पफुल अगर आप उसको हाइड कर लेते हो. सो द डिफरेंसेस ऑफ द एंट्रीज 7 and 4 is 3, 3 and 2 is 1, 8 and 5 difference is 3. Now this column has already exhausted, so this column is not going to have any penalty because ये column हमने पिछली बार ही exhaust कर दिया है, so इसको भी आपने exhaust कर दिया. अब आपके पास ये penalties में से highest आ गई 4, so we will be going this side. अब इस रो में आपको जाना है तो लोवेस्ट कॉस्ट उठानी है. लोवेस्ट कॉस्ट आ गई 3. इस 3 के लिए मेरे पास सप्लाई 20 यूनिट्स की पॉसिबल है और डिमांड 50 की है, तो ऑब्वियसली 20 और 50 का लीस्ट क्या है 20. एलोकेट कर दो. आपने 20 इसको दे दिए, ये 20 यहाँ से कंज्यूम हो गए, फिनिश हो गए. इस 50 की डिमांड में से 20 सेटिस्फाई हो गए, रिमेनिंग डिमांड रह गई 30 यूनिट्स की. सो साथ ही साथ आपको ये भी देखना है कि ये 20 ख़त्म होने से ये पूरी रो एग्जॉस्ट हो गई. अब अगर हम नेक्स्ट पेनल्टी बनाते हैं तो किसकी बनाओगे आप. ये रो एग्जॉस्ट हो चुकी है, फिनिश. ये रो एग्जॉस्ट हो चुकी है, फिनिश. अब आपके पास कॉलम्स की पेनल्टी बननी पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये पूरे कॉलम में से सिर्फ एक एंट्री रह गई, तो आप उसका डिफरेंस किसी के साथ नहीं ले सकते, इसका भी डिफरेंस किसी के साथ नहीं ले सकते द सेम वे. सो नाउ आई विल स्टार्ट एडजस्टिंग विद द लोएस्ट कॉस्ट. हमारे पास ये 3 सेल्स बचे हैं, इसमें से आपने सबसे पहले लोएस्ट कॉस्ट उठा ली 2, और इसके लिए आपने देखा 100 यूनिट्स की सप्लाई हो सकती है जबकि इसकी डिमांड है 30. सो ये 30 यूनिट्स आपने इसको एलोकेट कर दिए. 30 यूनिट्स एलोकेट करने से ये आपका कंज्यूम हो गया, कंप्लीट हो गया, कॉलम एग्जॉस्ट हो गया, और यहाँ 100 में से 30 माइनस किए 70. नाउ कम टू द नेक्स्ट एंट्री. 2 के बाद हायर कॉस्ट है 4. 4 को आप 70 की सप्लाई दे सकते हो लेकिन उसकी डिमांड सिर्फ 20 है, सो इट विल टेक 20 यूनिट्स फ्रॉम दिस साइड. जैसे ही आपने 20 उसको दिए ये कंज्यूम हो गए और 70 में से भी 20 चले गए, बाकी रह गए 50. लेट्स कम टू द लास्ट सेल विच इज़ लेफ्ट. ये जो 5 है हमारे पास ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट का सेल है, इसके लिए सप्लाई है 50, डिमांड है 50. दिस इज़ द फाइनल स्टेप. दिस आई ऑलवेज एम्फसाइज कि ये आपके पास डिमांड और सप्लाई मैच होनी चाहिए अगर आपका क्वेश्चन करेक्ट जा रहा है तो. You can see 50 is the demand and 50 is the supply, so it gets exhausted and it is balanced. Now minimum transportation cost. What is the transportation cost for the company? Let's see. आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपल पर कॉस्ट यूनिट गिवन है, जैसे 3 रुपीज़ पर यूनिट कॉस्ट है एंड 20 यूनिट्स आपने उसको एलोकेट किए हैं. सो 3 into 20 प्लस आप फर्स्ट रो से स्टार्ट कर सकते हो, प्लस 6 into 40.
Then come to the second row, 4 into 20 plus 2 into 30. ऐड करते जाओ, बिकॉज अगर दो रुपये पर कॉस्ट है, पर यूनिट कॉस्ट है, तो 30 यूनिट्स दिए हैं, तो इट इज़ 2 into 30. सो जस्ट लाइक यूनिटरी सिस्टम. 5 into 50 plus 1 into 40. So this much is the total cost. Let's see. 23 is 60. आपको simplify करना है इसी तरह सबको. Just simplify it very carefully. There should be no error in the solving. So when you solve it, it is coming out to be 730 rupees. So this is the Vogel's approximation method, which is preferred over the other two methods. And I was discussing about the balanced and unbalanced problem in the beginning of the video. अब देखते हैं उसमें क्या करना है. सपोजिंगली आपके पास सप्लाई और डिमांड का टोटल इक्वल नहीं आता, 200 यहाँ मैच कर रहा है. अगर इसमें कुछ डिफरेंस आ रहा है तो टेक केयर ऑफ वन थिंग. अगर आपके पास सप्लाई का टोटल ज़्यादा है तो यू विल बी एडिंग 1 डमी कॉलम टू बैलेंस इट आउट. और अगर आपके पास डिमांड का टोटल ज़्यादा है तो यू विल बी एडिंग 1 रो टू बैलेंस इट आउट. डमी रो आपको ऐड करनी पड़ेगी. ध्यान रखना है, अगर सप्लाई का कॉलम का टोटल ज़्यादा है तो एक कॉलम और ऐड होगा, और अगर डिमांड का टोटल ज़्यादा है तो एक डमी रो ऐड होगी. रेस्ट ऑफ द प्रोसेस विल बी द सेम. सो आई होप यू हैव गॉट द कॉन्सेप्ट, you have got the very clearly how to use it in the questions. And do share it with your friends, because when you share it with your friends, only then you can do it better. And you may get the different queries which you can put in the comment box. And I would suggest all of you to keep practicing for such good questions. Thanks for watching, and don't forget to my channel Ritu Garg Maths Classes. Thank you.